बास लोग पूछते हैं कि हम इार सवाब करते हैं लेकिन उसका तरीका हमें मालूम नहीं हो पाता सही तौर पर कि कैसे किया जाए कि इस सवाब नफली इबादात के जरिए से भी किया जा सकता है और फरज़ लेकिन बेहतर तरीका ये होता है कि कोई ऐसा काम कर लिया जाए कि जिसका जो नफ़ा है वो जारी रहने वाला हो मिसाल بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خذ من اموالهم صدقه تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم ان صلاتك سكن لهم والله سميع عليم آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته आज जिस मौजू के ऊपर गुफ्तु करने का इरादा है दुआ फरमाई के अल्लाह ताला सही तौर पर हमें उस बात को समझने की और उसको इख्तियार करने की तोफ़ी कता फरमाए वो मौजू है सवाब की शर हैसियत यानी सवाब की शर हैसियत क्या है क्या ये करना दुरुस्त है या नहीं है और इसी तरीके से इसका तरीक़े क्या कार क्या है बास लोग पूछते हैं कि हम इस सवाब करते हैं लेकिन उसका तरीक़ा हमें मालूम नहीं हो पाता सही तौर पर कि कैसे किया जाए हम करना चाहते हैं लेकिन तरीक़ा सही मालूम नहीं होता और बहुत से लोग ऐसे हैं यानी एक तबका ऐसा है जो सवाब के मुनकर हैं यानी वो सवाब कहते हैं कि कोई चीज़ नहीं है सवाब इस तरह नहीं पहुंचता तो देखिए याद रखिए इशार सवाब के ऊपर बारह से तेरह दलाइल मैं आपके सामने पेश कर सकता हूँ लेकिन चूंकि वीडियो तवील ना हो जाए इसलिए मैं मुख्तसरा दो तीन दलाइल के ऊपर इतफा करूँगा बाकी जिसको दलाइल चाहिए वो मेरे व्हाट्सअप नंबर पर रबता करके मुझसे दलाइल हासिल कर सकता है कुरान शरीफ की एक आयत खुद में अमालम सौदा पतान तो तोहिर इसमें आप सलील्ह वसल्लम से इशात फरमाया जा रहा है कि आप उनके मालों में से सबका ले लिया करें तोहिर और व तो जम जिससे उनको क्या है सफ़ाई होगी उनकी ज़ाहरी और बातली जो है वो तहारत उनको हासिल होगी वसल आल और फ़रमाया जा रहा है कि आप उनके लिए दुआ फरमाइए इन सोला तक सकन बेशक आपकी जो दुआ है वह शरापा तस्किन है इनके लिए आपकी जो दुआ है वो शराब तस्किन है इनके लिए तो मालूम क्या हुआ कि पैगम्बर की जो दुआ है यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ फरमा रहे हैं लेकिन फ़ायदा एल ईमान को पहुंच रहा है यही तो इसार सवाब की हकीकत है ईसार का मतलब होता है पहुंचाना और सवाब का मतलब तो क्या है सवाब यानी सवाब को पहुंचाना यही इसषार सवाब की हकीकत है इसी तरीके से एक हदीस में आता है एक ऐशा रजील त से रिवायत है कि एक सहाबी आप वसल्लम के ख़िदमत में हाज़िर हुए और फरमाने लगे कि इन नमी मेंफ्तुली तत नब्स हुआ कि मेरी जो वालदा है ना वो अचानक उनकी वफ़ात हो गई वह अज़ुल लकल तसदत और मेरा ये गुमान है कि अगर वो बातचीत करती यानी जिंदा होती तो वह सदक़ा करती फ़हन ला अजर इन तसद तो यानी क्या उनको अजर मिलेगा अगर मैं उनकी तरफ से सदका कर दूँ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इर्शाद फरमाया कि नाम जी हाँ उनको अजर मिलेगा तो इससे भी मालूम हुआ कि अजर मिलता है इसी तरीके से एक और रिवायत में है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सल्ला फरमाया इदा फरमाए इंसान जब इंसान जो मर जाता है अमल हो तो उसका जो अमल है वो मुनक़ हो जाता है इल्ला मिन सलास्त मगर तीन चीज़ें ऐसी हैं कि उसका जो सवाब है और उसका जो बदला है वो उसे मरने के बाद भी मिलता चला जाता है जारी रहता है वो फरमाया कौन कौन सी चीज़ें एक दो सदन जारिया यानी एक जारी रहने वाला सदक़ा और एक फरमाया भी ऐसा इलम के जिससे क्या है मखलूक़ फ़ायदा हासिल कर रही हो और रगूल हो या ऐसा नए साल लड़का ने एक औलाद जो इसके लिए क्या है दुआ कर रही हो कि ये चीज़ें ऐसी हैं कि इंसान तो मर गया लेकिन उसके बावजूद ये चीज़ें छोड़ कर वो जा रहा है कि काम करके कर वो गया तो उसका सवाब उसको पहुँचता रहता है तो मालूम ये हुआ इन रिवायात से कुरानी आयात से मालूम ये हुआ कि सवाब की हकीक़त है इसाले सवाब का इनकार करना दुरुस्त नहीं है अब इसाले सवाब किन चीज़ों का किया जा सकता है तो पहले ये समझ लें कि सवाब नफली इबादात का ज़रिए से भी किया जा सकता है और फ़रज़ के बारे में किया जा सकता है या नहीं इसमें अहल इल्म का इख्लाफ़ है बास अहल तो ये फ़रमाते हैं कि नहीं सिर्फ नफली जो है वो इबादत के ज़रिए जो है सवाब किया जाएगा फ़रज़ के जरिए इसार सवाब नहीं किया जा सकता जबकि बादल इम ये फरमाते हैं कि नहीं फ़राइज के जरिए से भी जो है सवाब इस सवाब किया जा सकता है कि कोई फ़र्ज नमाज पढ़ के उसका किसी को पहुँचा दे बहरहाल मसलराफी है तोलमा की राय यही है कि एहतियात इसी में है कि फ़रज़ का वाब ना पहुँचाया जाए जो फ़राइज वाजिबात हैं बल्कि जो नफली इबादत हैं नफली रोज़ा रख लिया नफली नफिल नमाज पढ़ ली जिक्र असकार कर लिया तस्बीहात पढ़ ली कुरान शरीफ़ की तिलावत हो गई तो इसका सवाब जो है वो आप पहुंचा सकते हैं इसी तरीके से इसाले सवाब जो है वो ज़िंदा को भी पहुंचाया जा सकता है और फ़ौत शुदा लोगों को भी मसलन आपके वालदे दुनिया से चले गए आप कुछ तिलावत करके कोई चीज़ सदका करके या इसी तरीके से कोई तस्बीहात पढ़ के या नफली रोज़ा या नफली नमाज पढ़कर इसका सवाब अपने वालदेन को पहुंचा सकते हैं या वालदेन अभी ज़िंदा हैं तो भी इस सूरत के अंदर आप उनको सवाब पहुंचा सकते हैं और ये बात भी याद रखिए कि सवाब की सूरत में ये बात जहन में आती है कि हमें सवाब मिलेगा या नहीं मिलेगा तो नहीं यानी ऐसा नहीं है कि जो इशार सवाब कर रहा है उसको कुछ नहीं मिलेगा जो सवाब पहुंचा रहा है उसे कुछ नहीं मिलेगा बल्कि जो सवाब पहुंचा रहा है जिसको पहुंचा रहा है उसे भी फ़ायदा होगा और जो करने वाला अमल कर रहा है उसे भी जो है वो सवाब मिलेगा तो ये बात याद रखने की है इसी तरीके से सवाब के अंदर वैसे तो मैंने कहा ना कि जिक्र असकार कर लिए तस्बीहात कर ली तिलावत कर ली इन सब का सवाब पहुंचाया जा सकता है लेकिन बेहतर तरीका ये होता है कि कोई ऐसा काम कर लिया जाए कि जिसका जो नफ़ा है वो जारी रहने वाला हो मिसाल के तौर पर मस्जिद की तामीर में हिस्सा ले लिया या इसी तरीके से किसी हस्पित की तामीर में हिस्सा ले लिया कुआँ खुदवाने के अंदर किसी तालब इन को किताबें ख़रीद कर दे दी कोई किताब तसनीफ़ ली यानी ऐसा काम कि जिसका जो जारी लेने वाला हो कि आप तो दुनिया से चले गए हैं लेकिन उसका फ़ायदा जो है वो बाद में आने वालों को पहुंचता जा रहा है तो ऐसी चीज़ों का क्या नाम है सवाब करना ज़्यादा बेहतर है वरना तो मतलब जैसे मैंने कहा कि नवाफिल वगैरह जिक्र असक दस्पियाार इनका भी इसाले किया जा सकता है सवाब पहुँचाया जा सकता है इसी तरीके से ये बात याद रखिए कि इसार सवाब के अंदर किसी दिन की कोई तखीस नहीं है कोई वक्त की कोई तखस नहीं है हाँ ये कि अगर नफिल नमाज़ पढ़ रहे हैं तो जाहिर बात है इसमें तो मकरू वक्त को देखना चाहिए ना कि ममनू वक्त तो नहीं है वरना कोई तखसीस नहीं है किसी दिन की जैसे बाज़ लोग तखसीस कर देते हैं कि भाई सोए में चहला में बरसी फला नहीं है कि फला दिन जो है वो वो सवाब करेंगे याद रखिए ये शरीय में क्या अपनी तरफ से इजाफा है ये बिदात के ज़ुमरे में आता है बल्कि शरीय ने बहुत ही आसान तरीक़ा बताया है क्या आप बैठे हुए हैं आप जिक्र कर लिया दुरुष शरीफ़ पढ़ लिया तस्बीहात पढ़ ली कुछ तिलावत के रुकू पढ़ लिए कुछ आयतें पढ़ ली उसका सवाब पहुंचा दिया तो ये पहुंच गया सवाब बहुत आसान तरीका बताया है यहाँ ये लोग आजकल जो बास लोग कुरान खानी का जो हमारा सिस्टम चल गया ना कि बच्चों को बुला लेते हैं मदरसे के या किसी और तरीके से कि भाई इस साल ब फलाना आदमी बढ़ गया उसके लिए सवाब के तौर पर तो देखिए इसमें बहुत सारे मफासद हैं लिहाजा इससे बचना चाहिए तरीका दुरुस्त नहीं है बल्कि इंतहाई आसान है ना सवाब के अंदर ये ज़रूरी है कि आप पूरा कुरान खत्म करें ये किसने कहा है आप कुरान का एक हर्फ पढ़ रहे हैं ना तो उसके ऊपर दस्नीकियाँ मिल रही हैं जितना पढ़ सकता है आदमी उतना पढ़े और उसका सवाब पह पहुँचाता रहे अब इस सवाब का पहुँचाने का तरीका क्या है ये भी समझने अहम बात है कि इसका तरीका ये कि मसा आपने कुछ रूकू पढ़ लिया कुछ नफिल नमाज पढ़ ली नफरी रोज़ा रख लिया और आपने दिल में ये नीयत कर ली कि अल्लाह इसका सवाब जो है मेरे मरहूम जो वालदे उनको पहुँचा दीजिए या मेरे जो वालदे हयात जिंदा हैं उनको जो है वो पहुँचा दीजिए यानी कि यह आसान तरीका है दिल में नीयत कर ली कि करने के बाद कि इनको पहुँचा दीजिए तो ये आसान तरीका इस सारे वाब ये तरीक़ार होता है जिसको अख्तियार करके हम अपने मरहूमिन को और ज़िंदा लोगों को फ़ायदा पहुँचा सकते हैं दुआ फरमाइए कि अल्लाह ताला हमें दीन की सही बातों को सही तरीके से समझने की सीखने की तोफ़ी अता फ़रमाए और इसको आगे फैलाने की भी तोफ़ी अता फ़रमाए दुआ में ज़रूर याद रखिएगा असलकमल वर्का